السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب زدني علما ورب زدني علما ورب زدني علما. عزيزان طلباء وطالبات، ہم سورۃ البقرہ کے رکوعات پڑھ رہے تھے جس کے اندر بنی اسرائیل کا تذکرہ چل رہا تھا. کہ بنی اسرائیل والوں نے اللہ کریم کے بہت سے احکامات کو جھٹلایا، رب کریم نے انہیں کھانے کے لیے من و سلوا دیا اور اس من و سلوا کو انکار کرتے ہوئے کہنے لگے لن نصبر علی طعام واحد، ہمیں ایک کھانے پر صبر نہیں کر سکتے، ہمیں دالیں بھی دی جائیں، ہمیں مسور بھی دیے جائیں، پیاز، ترکاری، گھی، یہ چیزیں دی جائیں. اس کے متعلق ہم پڑھ رہے تھے. اس کے بعد ہم نے بیٹا یہ نیا کو شروع کیا تھا آیت نمبر 62 سے. چند ایک لوگوں کا ہم نے تذکرہ پڑھا تھا جن میں سے ایک یہودی نصارہ اور صابئین، ان قوموں سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کا تذکرہ کیا. ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر. سب سے پہلے تذکرہ مومنین کا. مومن کسے کہتے ہیں؟ مومن اسے کہتے ہیں کہ جس نے اپنی زندگی کے اندر کلمہ حق پڑھا کو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ کلمہ پڑھا کو اور اس نے اللہ سے وعدہ کیا کو اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو اپنا نبی تسلیم نہ کیا گیا اس کو مومن کہا جاتا ہے، جو اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو پورا مانے اس کو مومن کہا جاتا ہے. ایمان والا کسے کہتے ہیں؟ معامل الصالحات، اپنے ایمان جو اسے ملا ہے اس پر عمل کرنے والا بھی ہو اس کو مومن کہا جاتا ہے. دوسرے نمبر پہ یہودیوں کا تذکرہ تھا. یہود کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے، ان کی کتابوں پر عمل کرنے والے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر بھی یہود موجود تھے. نصارہ، تیسرے نمبر پر نصارہ عیسائیوں کا تذکرہ ہے کہ رب کریم نے تیسرا گروہ جو بڑا گروہ ہے وہ عیسائیوں کے متعلق فرمایا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتاب
इंजील को मानने वाले और उस पर अमल करने वाले। जो हकीकत में ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का नबी मानने वाले उनका तज़किरा। चौथे नंबर पर साहबी। साहबी कहते हैं कि अपना मजहब छोड़कर दूसरा मजहब इख्तियार करने वाला, अपना मजहब छोड़कर दूसरा मजहब इख्तियार करने वाला उसको साहबी कहते हैं। अरब के लोग मुसलमानों को भी साहबी कहते थे, क्यों? कि ये अपने बड़ों का आबा अजदाद का दीन छोड़कर ये दीन इस्लाम को इन्होंने कबूल कर लिया था, और जो दीन इस्लाम पर आ गया उसके मुताबिक अल्लाह का फरमान है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ्फा। ईमान वालों पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ, वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान, और शैतान की पैरवी न करना, शैतान के नक्शे कदम पर मत चलना। इन आयात मुबारक का तर्जमा हम करते हैं, उसके बाद इंशाअल्लाह मुख्तसर तौर पर इनकी वजाहत भी करेंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإن أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لكم كونوا قردة خاسرين فجعلنا نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. ترجمہ سماعت کیجئے گا سورۃ البقرہ آیت نمبر 62-62۔ ان الذین آمنوا والذین هادوا बेशक इन्ना बेशक अल्लदीना जो लोग आमनु ईमान लाए वल्लदीना और वो लोग हादू यहूदी हुए वन नसारा और नसारा वसाबिकी और साबी मन आमना बिल्ला यानी अपेचे ईमान वाले हो यहूदी नसारा और साबी। अब इस वक्त मौजूद अगरचे ईमान वाले लेकिन इनमें से जिसने भी वक्त के नबी की बात को मान लिया अल्लाह ने उनके लिए कहा मन आमन बिल्लाह जो अल्लाह पर ईमान लाया वल यौम आखिर और यौम आखरत पर वअमिल सालिहा और नेक आमाल भी करता रहा फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम उसके लिए अजर है। किसके पास है? इंद रब्बिहिम अल्लाह के पास है, उनके रब के पास है। मालूम हुआ कि जो कोई हम नेक अमल करे उसकी उम्मीद किसी और से न लगाए कि इसका अजर और इसका बदला कोई और हमें देगा,
बल्कि इसका अजर और इसका बदला जो है वो रब तआला की देंगे। और वो कैसा मंजूर होगा, किस वक्त बदला मिलेगा, कि जिस वक्त सूरज सवाने से बंद, जिस वक्त बीवी अपने शोहर को छोड़ चुकी होगी, भाई भाई को छोड़ चुका होगा, माँ औलाद को छोड़ चुकी होगी, ऐसी हालत में अल्लाह अगर ये ऐलान कर दे कि आ जाओ तो कितने बड़े खुशकिस्मती की बात होगी। तो इसी बात का अल्लाह फरमा रहे हैं कि जो अल्लाह और यौम आखिरत पर यकीन रखे, उसके लिए यौम आखिरत पर यकीन का मतलब क्या है, माना क्या है, इसका मतलब ये है, इसका मानी ये है कि अपने जिंदगी को आखिरत की तैयारी के लिए गुजार लिया जाए। वला खौफुन अलैकुम, और ना उन्हें कोई खौफ होगा, अलैकुम उन पर, वला हुम यहज़नून, और ना वो गमगीन होंगे। यहां पर उनका तज़किरा था चार गुनाहों का। इसकी अगली आयत मुबारका के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा आ रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के लाडले नबियों में से हैं। मूसा कलीमुल्लाह, अल्लाह से हम कलाम हुआ करते थे। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने किताब अता की थी तौरात। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुरान नाज़िल हुआ, ये वक्तन फवक्तन वक्त के लिहाज से हुआ, लेकिन जो तौरात अता की गई उसके लिए एक मखसूस तरीके इख्तियार किया गया। मूसा अलैहिस्सलाम को रब्बे करीम ने कोहे तूर पर बुलाया। अल्लाह ने कोहे तूर पर बुलाकर मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात अता की। आपको याद होगा कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पहले 30 दिनों के लिए बुलाया था। जब वहां पर पहुंचे 30 के बजाय अल्लाह ने 40 दिन रख दिए। इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम 40 दिन तक कोहे तूर पर रहे। वइज़ वाअदना मूसा 40 लैला ثم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون। अल्लाह फरमा रहे हैं कि जब मैंने मूसा को 40 सरातों के लिए कोहे तूर पर बुलाया, 40 सरातों के लिए कोहे तूर पर बुलाया, तो तुमने क्या किया, तुम मुझे रब को भूल गए। ثم اتخذتم العجل من بعده, इसके बाद तुमने अपना माबूद जो बनाया, बछड़े को अपना माबूद बना लिया। बछड़े को अपना माबूद बनाना ये सरासर जुल्म और अल्लाह के साथ शिर्क करना। तो उसी मूसा अलैहिस्सलाम की अल्लाह यहां पर बात कर रहे हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम को हमने कोहे तूर पर बुलाकर एक तौरात दी थी, तौरात पढ़ने के लिए दी थी, इबादत के लिए दी थी, साथ ही हुक्म दिया था कि इसको मजबूती के साथ थाम कर रखे। क्यों मजबूती के साथ थाम कर रखे, इसलिए कि नबी की हिदायत से हटकर, नबी की हिदायत से हटकर अगर हम कोई काम करेंगे तो उसमें मामला गड़बड़ हो जाएगा और वो इबादत हमारी इबादत नहीं रहेगी। इसलिए कहा कि इसको मजबूती के साथ थामो। थामने का मतलब ये नहीं था कि हाथों में पकड़ लो, मतलब ये है इसके अंदर जो अहकाम हैं उन पर अमल करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़े जा रहा हूं, एक किताब अल्लाह, एक सुन्नत रसूल। जो इनको थामेगा, मजबूती के साथ थामेगा, वो कभी गुमराह नहीं होगा। अभी देखिए थामने का मतलब क्या है,
कि इन पर अमल करें। इसी तरीके से मूसा अलैहिस्सलाम को जो किताब नासिल हुई है तौरात, उस पर भी अमल किया जाए। देखिएगा आयत नंबर 63 उससे आगे वाली आयत, वज़ अख़ज़ना मीथाक़कुम, और जब हमने पकड़ा मीथाक़कुम तुमसे पुख्ता अहद, यानी पुख्ता अहद लिया, वादा लिया, फौकुकुम अत्तूर, कोहे तूर के ऊपर बुलाकर खुजू और कहा पकड़ो, मा आतैनाकुम, जो हमने तुम्हें आता किया, बेकुव्वतिन, मजबूती के साथ, वज़्कुरू मा फीही, और जो इस किताब के अंदर मौजूद है उसको याद करो, अपनी अमली ज़िंदगी के अंदर लेकर आओ, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी और परहेजगार बन जाओ। मालूम हुआ तौरात पर अमल करने का मतलब भी अल्लाह के क़ुर्ब हासिल करना था, तकवा परहेजगारी और खौफ खुदा अपने दिल के अंदर लेकर आना था। सुम्मा तवल्लैतुम, जब मूसा अलैहिस्सलाम वापस आ गए, सुम्मा तवल्लैतुम, फिर तुम फिर के मिन बाद ज़ालिक, इसके बाद, फलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहू, जब ये फिर गए तो अल्लाह ताला ने इस कौम को गर्क भी कर दिया था। मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से दोबारा भी जिंदा हुए थे। उसी बात को अल्लाह फरमाए, फलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम, और अगर अल्लाह का फजल ना होता तुम पर, व रहमत को और उसकी रहमत ना होती, लकुंतुम मिनल खासिरीन, तुम खसारा पाने वालों में, नुकसान उठाने वालों में हो जाते। आगे तीसरा हुक्म, बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने हफ्ते के दिन मछलियों का शिकार करने से मना किया था, एहतराम वाला दिन था। जैसे हमारे यहाँ जुमातुल मुबारक का दिन इंतहाई महतरम और एहतराम वाला है, इसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को रब करीम ने जो इबादत के लिए दिन दिया था वो हफ्ते का दिन था, उस दिन शिकार करना मना था। लेकिन ये कौम ये बहाने से मछलियाँ पकड़ती थी, रास्ते निकाल लेती थी। रास्ते से किसी जगह पर पानी ज़्यादा हो जाए तो हम क्या करते हैं, रास्ता बना लेते हैं ताकि जहाँ पानी ज़्यादा वहाँ से निकल कर बाहर आ जाए। तो ये क्या करते थे, नालियाँ बना लेते थे और आगे होस बना लेते थे कि वहाँ से पानी आता था, उसके साथ साथ मछलियाँ भी आती थी। रब फिर आजमाता है ना, रब करीम का फिर क्या तरीकाकार था, उस दिन रब करीम भी बहुत ज़्यादा जो है मछलियाँ भेज देते थे, जिसका नतीजा ये होता था कि ये लोग बहुत ज़्यादा लालची हैं। उसके बाद अल्लाह ताला ने इस कौम को ज़लील किया, यहाँ तक कि उनकी हालत मसक कर दी, उनकी हालत चेंज कर दी और उनको एक बंदर की शक्ल बना दी, उनको एक बंदर की शक्ल बना दिया। बंदर की शक्ल जब बनाया, अब इसमें तीन ग्रोह हो गए थे, एक वो ग्रोह जो हफ्ते वाले दिन खुद भी मछलियाँ नहीं पकड़ता था और न दूसरे को मना करता था, एक वो ग्रोह था। एक ग्रोह वो बन गया था कि जो हफ्ते वाले दिन मछलियाँ खुद भी नहीं पकड़ता था और दूसरों को भी मना करता था। तीसरा ग्रोह वो बन गया था जो मछलियाँ पकड़ता था, मैं किसी की बात मानता था, तो या तो वह वजीद था कि मैंने मछलियों को पकड़ना ही पकड़ना है। ठीक है बेटा, तो अब इनमें से दो किस्म के, तीन किस्म के ग्रोह बने, एक वो जिसने अल्लाह का पैगाम पहुंचाया, खुद भी बचे और दूसरों को भी बचा लिया, इन लोगों को अल्लाह ताला ने कामयाब करार दे दिया। और बकिया दो ग्रोह, एक वो जो अपनी इबादत में मस्त थे, अपनी इबादत में मशगूल थे, अल्लाह ताला ने उनको भी तबाह कर दिया। क्यों, क्यों उन्हें सिर्फ अपनी ज़ात की फिक्र थी। इस्लाम सिर्फ अपनी फिक्र नहीं कहता, इस्लाम तो ये कहता है कि दूसरों का भी ख्याल करो। अल्लाह ने उनको भी तबाह किया। इसी तरह वो लोग जो किसी की बात नहीं मानते थे, अल्लाह ताला ने उनको भी तबाह किया, यहाँ तक कि वो बंदर बन गए। जब बंदर बन गए तो अल्लाह ताला ने उस कौम को बाद में ख़त्म कर दिया,
मौजूदा जो बंदरों की नस्ल है वो नस्ल नहीं है, वो नस्ल की खत्म हो गई। देखिएगा वलगत और अलबत्ता अलिम तुमने जान लिया अल्लदीना जिन लोगों ने एतदव ज्यादती की मिनकुम तुमने से फिर सब्ति हफ्ते के दिन फकुलना लहुम हमने उनसे कहा कूनु तुम हो जाओ क़िरदतन बंदर बन जाओ कैसे बंदर खासिन जलील फजअलना का हमने इस वाक्य से बनाया नकालन लिमा नकालन इबरत बनाया लिमा बैना यदैहा जो सामने मौजूद थे जो लोग वहाँ पर मौजूद थे जिन्होंने गवाही दी जिन लोगों ने गवाही दी उनके सामने अल्लाह ने जलील करके साबित कर दिया कि तुम्हारा जो अमल था खुद भी बाज आए और दूसरों का भी बाज रखा अल्लाह ने इनको कामयाब कर दिया। वमा खल्फहा हाँ जो तुम्हारे बाद कौमें आएंगी जो तुम्हारे बाद लोग आएंगे अल्लाह ने उनके लिए भी बता दिया है ताकि आने वाली कौमें अल्लाह के हुक्मों को ना तोड़ें अल्लाह के कानून को ना तोड़ें अपनी मर्जियां ना करें इसलिए कि अगर अपनी मर्जियां कर लें तो फिर नुकसान का बायस होगा। इसलिए मौइज़तन लिल्मुत्तकीन इसके अंदर नसीहत है परहेज़गारों के लिए बेटा इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा खूब मेहनत कीजिएगा बगैर तर्जमे वाला कुरान मजीद दीजिएगा यहाँ से याद करके वहाँ पर आप पढ़कर देखेंगे जब समझेंगे आपको बगैर तर्जमे वाले कुरान से पढ़ना याद हो गया है तो फिर समझेंगे आपके इम्तिहान की तैयारी हो गई। ठीक है बेटा अल्लाह हाफिज़।